हाँ, नमस्कार दोस्तों। आज मैं आप लोग के लिए मैंने जैसे कि बताया था कि मैं वेल्डिंग डिफेक्ट्स के बारे में बताऊंगा। तो मैं कोशिश करूंगा कि रोज़ आपको करीब 2 या 3 इसका डिफेक्ट्स का पूरा वीडियो बना के दूं, ताकि आपको समझने में भी आसानी हो और मेरे को भी समझाने में आसानी हो। तो आज मैं आपको बताता हूँ, मैंने आपको PDF दे रखा है डिफेक्ट्स का। तो उसमें पहला मैं आपको निकाल रहा हूँ क्रैक। तो आप लोग पहले अपना क्रैक के बारे में समझिए कि क्रैक कैसे होता है। ये हमारी 2 प्लेटें हैं, एक और प्लेट नंबर 2। ये हम इसमें वी ग्रूव बनाते हैं। दोनों प्लेटों को अंदर गहराई से वेल्डिंग, ये पूरी जो है ये हमारी पूरी वेल्डिंग हुई पड़ी है अंदर। ये ऊपर तक पूरी वेल्डिंग है। जैसे आपको जो दिखाया था वेल्डिंग करते हुए, 2 प्लेटें थी जिसको साफ़ कर रहे थे, उसको फिर जोड़ के आपस में ये इसको बनाया जाता है। प्लेट नंबर 1 और ये प्लेट नंबर 2। इसको हम लोग जब वेल्ड करते हैं तो आप लोग देखते होंगे कि वेल्डिंग में क्रैक्स आ जाते हैं, दरारें आ जाती हैं। जैसे ये देखिए इसमें दिखा रखी है, ये हमारी पतली पतली दरारें आ जाती है, चिटक जाता है जिसको कहते हो आप लोग। तो ये क्यों होता है, इसका रीज़न क्या है? देखिए, क्रैक हमारे 2 प्रकार के होते हैं। एक होता है हॉट क्रैक, दूसरा होता है हमारा कोल्ड क्रैक। हॉट क्रैक और कोल्ड क्रैक। अच्छा, ये हॉट क्रैक क्यों होता है? ड्यू टू इसका यहाँ पे ड्यू टू सल्फ़र और कार्बन कंटेंट के कारण होता है। इसके अंदर जब सल्फ़र और कार्बन कंटेंट मिल जाते हैं जब, तो इसकी वजह से इसके अंदर ही क्रैक आता है। और कोल्ड क्रैक में क्या होता है? ठंडक में जैसे हमने रूम टेम्परेचर पे उसको जॉब को छोड़ दिया, जैसे ही हमने वेल्डिंग की और हमने इसको वेल्डिंग करने के बाद उसको रूम टेम्परेचर में ही ठंडा होने के लिए छोड़ दिया, तो ये भी एक कारण है कि इसमें ये क्रैक आ जाता है, चिटक जाता है। और इसका बचाव का क्या कारण है? पहले वाले का जो है हॉट क्रैक का देखिए बचाव नंबर 1, ये 1 नंबर है बचाव नंबर 1। इसमें मैग्नीज का इलेक्ट्रोड या लो हाइड्रोजन का इलेक्ट्रोड यूज़ करना चाहिए। कौन सा? मैग्नीज का। आप लोगों ने पढ़ा होगा साइंस, उसका यौगिक गुण क्या है? Mn, मैग्नीज का इलेक्ट्रोड या लो हाइड्रोजन इलेक्ट्रोड इसमें यूज़ किया जाता है। ये पहले वाले हॉट क्रैक को बचाने के लिए इसका पहला बचाव है। दूसरा क्या है हमारा? कोल्ड क्रैक। कोल्ड क्रैक का बचाने का क्या तरीका है, प्रिवेंट क्या है, उसको क्या कैसे बचा सकते हैं हम लोग जैसे आपको ये प्लेट हमारी 1 नंबर और 2 प्लेट हमने इसको जो वेल्ड करना है, उसको हम पहले प्री हीट करेंगे। प्री हीट का मतलब वेल्डिंग करने से पहले इस प्लेट को हम गर्म कर लेंगे, ओवन में रख लेंगे, चाहे उसमें जो वेल्डिंग कटर होता है उसके जरिए इसको गर्म कर लेंगे हम लोग। प्री हीट मतलब पहले से हम पहले इसको गर्म कर लेंगे। और जब ये पूरी वेल्डिंग जब हो जाएगी उसके बाद हम लोग उसको पोस्ट हीट करेंगे। पोस्ट हीट का मतलब क्या होता है? वेल्डिंग करने के बाद उस मटेरियल को, उस जॉब को, उस वेल्ड किए हुए पोर्शन को हम दोबारा गर्म करेंगे कि ताकि वो एकदम से कोल्ड क्रैक जल्दी ठंडा ना हो जाए। जल्दी ठंडा होने की वजह से भी उसमें क्रैक होता है। अगर हमारा ये पहले से प्लेट हमारी प्री हीट होगी और उसमें वेल्डिंग हमारी सुचारू रूप से होगी और हमने बिल्कुल उसको एकदम कमरे नॉर्मल टेम्परेचर पे छोड़ दिया। अब सर्दी का मौसम है, बाहर तो 12 डिग्री 13 डिग्री चल रहा है और आपने यहाँ पे एकदम से गर्म किया और एकदम वो तुरंत ठंडा हो गया, तो क्या होगा? उसमें क्रैक हो जाएगा। तो उससे बचने के लिए को क्या करना पड़ता है? पोस्ट हीट करना पड़ता है, ताकि उसको ठंडा होने की जो रफ्तार है जो स्लो हो जाए, धीरे धीरे ठंडा हो, ताकि ये हमारे यहाँ ये डिफेक्ट हमारे यहाँ उसमें ना आए कि ये जिस तरह की क्रैक्स आ जाते हैं उससे आपको बचा जाता है। ये हमारे इलेक्ट्रोड्स में ही होता है, Mn मैग्नीज का इलेक्ट्रोड या लो हाइड्रोजन इलेक्ट्रोड। इसमें जो क्रैक होता है ये हाइड्रोजन की वजह से भी होता है, जिसमें हाइड्रोजन की मात्रा बढ़ जाती है तो उसमें क्रैक हो जाता है। तो इसीलिए हम इसमें लो हाइड्रोजन इलेक्ट्रोड का यूज़ करते हैं। और दूसरे वाले का कारण जो दूसरा वजह होता है कोल्ड क्रैक, उसके लिए पहले होता है करने से पहले आप उसको जॉब को गर्म करिए और वेल्डिंग होने के बाद पोस्ट हीट करिए, मतलब उसके बाद भी इसको गर्म करिए, तो आप इस तरह के डिफेक्ट से बच सकेंगे, आपका जॉब सेफ रहेगा। अच्छा, दूसरा हमारा डिफेक्ट है कौन सा? इसमें मैं दिखा रहा हूँ, लैक ऑफ पेनिट्रेशन। लैक ऑफ पेनिट्रेशन मतलब पेनिट्रेशन की कमी। लैक मतलब कमी, पेनिट्रेशन का मतलब क्या होता है? गहराई तक जो वेल्डिंग हमारा जो पिघल रही होती है, फ्यूज़न हो रहा था, वो माल हमारा गहराई तक जा रहा है, अंदर की नहीं जा रहा। अगर नहीं जा रहा है तो हमारा वो लैक ऑफ पेनिट्रेशन हो जाएगा। पेनिट्रेशन मतलब पेवस्त होना, उसके अंदर माल गहराई तक जाना। अगर वो नहीं जा रहा है तो ये लैक ऑफ पेनिट्रेशन का ये सबसे मेन कारण माना जाता है। तो इसमें होता क्या है, जैसे हमने ये 2 प्लेटें आपस में जोड़ी, उसमें हम लोग देखिए ऐसे वी ज्वाइंट बनाते हैं 2 प्लेटों में। अगर हम लोग ने प्लेट अगर सीधी सीधी यूँ जोड़ दी ऊपर से, ये इधर नीचे से, तो हमारी बीच का हिस्से में हमारे वेल्ड नहीं आएगा। तो इसीलिए उसको वेल्ड मजबूत करने के लिए हम लोग वी ग्रूव बनाते हैं।
ताकि वो दोनों प्लेटें अंदर से भी पूरा बराबर तौर से जुड़ जाए और हमको एक मजबूत जोड़ प्राप्त हो। तो इसलिए हम इसको वी ग्रूव बनाते हैं, दोनों प्लेटों को वी ग्रूव बनाते हैं। तो इसमें हम लोग सबसे पहले क्या करते हैं, जो सबसे गहरा वाला हिस्सा होता है वी का, जो सबसे नीचे वाला हिस्सा होता है जो ये, इसको हम लोग क्या कहते हैं, रूट रन। रूट मतलब जड़, हमने जड़ से इसको वेल्डिंग करना शुरू किया तो इसको रूट रन कहेंगे। जैसे जैसे हम लोग ऊपर आएंगे तो लैक ऑफ रूट फ्यूज़न। अब जैसे हमारी ये रूट में ही, जैसे ये देखिए जो सफ़ेद सफ़ेद दाग दिख रहे हैं, यहाँ पे हमारा माल वेल्डिंग का नहीं पहुँचा, जहाँ पे हमारा वेल्डिंग का माल नहीं पहुँचा तो उसमें क्या होंगे, लैक ऑफ रूट फ्यूज़न, मतलब यहाँ पे फ्यूज़न नहीं हुआ। फ्यूज़न का क्या मतलब हुआ, जैसे ये हमारा ये इलेक्ट्रोड है, एक तो ये गल रहा है और एक जो हमारी ये प्लेट का जो ये सिरा है, ये वेल्ड मेटल जो है जिसको हमने गर्म करना है, जिसको वेल्ड करना है, ये दोनों आपस में मिलकर एक ना हो रहे हो। ये इलेक्ट्रोड अपना गल रहा है और थोड़ा सा ये वाली जो हमारी बेस प्लेट है ये भी गल रही है आपस में, तो ये दोनों का माल आपस में गल कर एक हमको मेल्टिंग पूल बनाता है। अगर ये सिरा हम सिर्फ इलेक्ट्रोड ही गलाते चले जा रहे हैं, इलेक्ट्रोड ही गलाते चले जा रहे हैं और ये हमारा बेस मेटल के किनारे आपस में नहीं गल के जुड़ रहे, तो हमारा क्या आ जाएगा, लैक ऑफ रूट फ्यूज़न, कि हमारा वो जड़ में ही उस पर माल नहीं आया, हमारा उस पर वेल्डिंग नहीं हुई हमारी प्रॉपर तरीके से, फ्यूज़न नहीं हुआ। तो ये भी एक डिफेक्ट हमारा आ गया, लैक ऑफ फ्यूज़न, रूट फ्यूज़न। ये हमारा देखिए वेल्ड मेटल है, ये प्लेट हमारी नंबर 1, ये नंबर 2, ये हमारी एक प्लेट है वेल्ड मेटल, ये रूट रन। अब देखिए हम लोग जो आगे करते रहते हैं, जो ऐसे बनाते हैं, ये बीट बनाते जाते हैं, एक के ऊपर एक के ऊपर एक के ऊपर वेल्डिंग करते चले जाते हैं हम लोग, तो उसमें क्या होता है कि बीच बीच में देखिए छूट जाता है कई जगह। ये बीच बीच में देखिए वेल्डिंग, जहाँ पे सफ़ेद सफ़ेद दाग दिख रहे हैं आपको लाइनें, यहाँ पे हमने वेल्डिंग हमारी छूट गई, तो ऊपर से तो आपको ये भरा हुआ दिखेगा मगर अंदर से ये हमारे प्रॉपर तरीके से वेल्डिंग नहीं हुई। इसको हम लोग क्या कहते हैं, लैक ऑफ इंटरफ्यूज़न, कि दो बीट के ऊपर, जैसे अब दो वेल्डिंग ऐसे लगातार लाइन बनाते चले जा रहे हैं और उसमें अगर हमारा प्रॉपर तौर से वेल्डिंग नहीं हो रही है, बीच में की जगह छूटी जा रही है बीच में कि हमारी वो वेल्डिंग नहीं पहुंच पा रही, तो उसको हम लोग कहेंगे लैक ऑफ इंटरफ्यूज़न। अच्छा, इसका कारण क्या होता है, इसका कारण क्या है, कारण इनसफिशिएंट करंट। हमने इलेक्ट्रोड को अपना एक सफिशिएंट करंट नहीं दिया जितना कि इसके लिए हमको ज़रूरत थी। हमने करंट ज़्यादा ले लिया और उसकी वजह से भी हमारा माल इलेक्ट्रोड जो है प्रॉपर तरीके से उसमें गला नहीं, मेल्ट नहीं हुआ और ये हमारा वेल्डिंग पूल सही तरह नहीं बना है, इनसफिशिएंट करंट। तो कारण ये है और इसका बचाव भी यही हो गया, इनसफिशिएंट है तो अब इसका मतलब आप सफिशिएंट करंट लीजिए। आपको इलेक्ट्रोड के हिसाब से और बेस मेटल के हिसाब से ही आपको करंट लेना पड़ेगा। दूसरा क्या हो गया, इन प्रॉपर हीट इनपुट, हमने बराबर तरीके से उसको गर्म नहीं किया, हीट नहीं हुआ ये हमारा, और उस वजह से ये माल हमारा मेल्ट नहीं हुआ, तो इन प्रॉपर हीट इनपुट। और तीसरा क्या है, इलेक्ट्रोड एंगल। अब हम इलेक्ट्रोड है, जैसे ये हमारा हिस्सा आपका वेल्डिंग होल्डर में आ जाता है और ये एंगल हमने अगर मान लो कुछ हल्का सा ये एंगल देके हम लोग वेल्ड कर रहे हैं और आपने एकदम ये खड़ा कर दिया या बहुत ज़रूरत से ज़्यादा ये एंगल ऐसे कर दिया, ये हमारा जैसे बेस प्लेट है, ये मेरा हाथ जैसे है बेस प्लेट है। अब इसमें हमने इलेक्ट्रोड का एंगल देखा जाता है कि प्रॉपर तौर पे इतना होए कि हमारा ये वेल्डिंग पूरा माल वहाँ तक आता जाए। अब यही चीज़ हम ये ऐसे कर देंगे तो ये माल हमारा वेल्डिंग कम होगा और छिटकेगा ज़्यादा इधर उधर। तो इस इलेक्ट्रोड का एंगल को भी हमको प्रॉपर तरीके से यूज़ करना चाहिए। ये हमारे इससे बचने का तरीका है कि आप करंट सही लीजिए। और दूसरा, हमको इलेक्ट्रोड की वेल्डिंग करने की स्पीड को भी, अब ये नहीं कि हमने ये मारते चले और धड़ाधड़ मारते एकदम तेज़ी से भागते चले आ रहे हैं। अगर हम तेज़ी से भागेंगे अगर तो हमारा प्रॉपर तरीके से माल मेल्ट नहीं होगा। अगर हमने स्पीड अगर उसकी तेज़ रखी तो हमारा माल ये जो है पूरा वेल्डिंग इलेक्ट्रोड प्रॉपर तरीके से नहीं गल पाएगा, वो तेज़ी से भागता हुआ चला जाएगा। अब ये जैसे लैक ऑफ रूट फ्यूज़न है और ये हमारा जो साथ में था ये फ्यूज़न, देखिए ये हमारी बेस प्लेट है, ये आपको देखिए सफ़ेद लाइनें दिख रही हैं, ये सफ़ेद लाइन है, ये देखिए मैंने ये दिखाने की कोशिश की आपको कि ये हमारा बेस मेटल आपस में नहीं गला। ये काले काले रंग की हमारी वेल्डिंग है और यहाँ पे देखिए जो सफ़ेद लाइन दिख रही है ये हमारे वेल्ड मेटल को उसने, जो हमारा ये मेटल है या बेस प्लेट, इसके साथ उसने इलेक्ट्रोड ने और आपस में टच नहीं किया, तो इस वजह से ये देखिए सफ़ेद सफ़ेद हमारा ये लाइन छूट गई। तो इसका क्या मतलब हुआ कि हमारा यहाँ पे फ्यूज़न सही नहीं हुआ या हमारा प्रॉपर तौर से वेल्डिंग पूल, वेल्डिंग मटेरियल हमारा यहाँ तक नहीं पहुँचा। तो इस वजह से इसको कहते हैं लैक ऑफ पेनिट्रेशन, कि हमारा माल इसमें सही तरह नहीं आया, हमारा इलेक्ट्रोड प्रॉपर तौर से नहीं गला और गहराई तक नहीं गया, तो इसका मतलब होता है लैक ऑफ पेनिट्रेशन। अब मैं कोशिश करूँगा कि आपको रोज़
दो दो इसके बारे में आपको बताऊं, पूरा इसकी वीडियो बना के भेजूंगा। तो आप लोग को अगर अच्छा लगे तो मेरे को ज़रूर बताइएगा और अपना ख्याल रखिएगा। ओके, धन्यवाद, नमस्कार।